नमस्कार साथियों, गार्डनिंग टिप्स फॉर होम में आपका स्वागत है। और आज हम अनुराग जी के फार्म में आए हैं और यहाँ पर जो अनुराग जी का एक्सपीरियंस, काफ़ी देर से मैं बात कर रहा हूँ तो एक्सपीरियंस जो कहता है कि बहुत अच्छी जानकारी वर्मी कंपोस्ट के बारे में, अर्थवर्म के बारे में, जैविक खाद के बारे में, और यहाँ तक कि जो हम लोगों का एक रिव्यू रहा है, बहुत अच्छा रहा है कि जैविक खाद यहाँ की जो प्रयोग हुई है उसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। तो बात करते हैं सबसे पहले अनुराग जी से। जी अनुराग जी, अपने बारे में बताइए ज़रा थोड़ा सा। विशु जी, मैं एक्चुअली अभी बहुत रिसेंटली, मुझे अभी केवल 1.5-2 साल हुआ है ये काम स्टार्ट किए हुए, और हमारे पास यहाँ पे करीब 40 बेड लगे हुए हैं जी। और प्रोसीजर जो हम फॉलो कर रहे हैं, जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर बताया गया है उसके हिसाब से कर रहे हैं। देख सकते हैं पन्नी के ऊपर हम पूरी खाद बनाते हैं, मिट्टी में नहीं बनाते हैं जी, तो ये पन्नी बिछाई हुई है। ये पूरी पन्नी, हर हर बेड पन्नी के ऊपर ही है यहाँ पे, जितने भी लगे हुए हैं। और ये सारी खाद अभी तैयार है जी। ये लेयर बाय लेयर यहाँ से उतरेगी ये। जैसे जैसे ऊपर इसके अंदर केचुआ जब होता है तो हम लोग पहले इसको ऊपर से कुरेदते हैं, अच्छा उसके बाद लेयर एक्सट्रैक्ट करते हैं। अच्छा, ये जो मिट्टी है इसको कुरेदना। हाँ, पूरा फिर ये इसके इकट्ठा किया जाएगा जी, उसके बाद उसको हटाया जाएगा, मिट्टी को हटा दिया। उसको हटा देंगे। हाँ, उसके बाद दूसरे बेड में ऐसे ही करेंगे। अच्छा। ये सब जैसे काम 1 बाय 1 होता है। ये है आपका, और हाँ। इसकी खुदाई अभी होना है कि हो चुकी है? नहीं नहीं, ये नहीं होगा, इसमें कुछ नहीं होगा। ये अच्छा। बेड की बता रहा हूँ। अच्छा अच्छा। बेड में ही हमारे पास औजार है। हाँ। इसको पहले मुलायम किया जाता है ऊपर से, फिर इसकी लेयर्स उतारते हैं, अच्छा अच्छा। फिर इसको इकट्ठा करते हैं एक जगह पे, फिर इसको छानते हैं मिट्टी को, वर्मी उसको, को। वर्मी को। ये पूरा जैसा वहाँ पे भी आपने देखा, हम्म, वहाँ इकट्ठी हो रही है एक जगह पे, उसके बाद इसको छाना जाता है। हम्म, ये एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर है। लगाने में हम इसमें जब केले का पत्ता अभी स्टार्ट किया यूज़ करना, क्योंकि केले का पत्ते के अंदर पोटेशियम होता है। अच्छा अच्छा। इसके पहले हम लोग पैरा यूज़ करते थे, हम्म, तो पैरा एक्चुअली लुक वाइज थोड़ा सा, पुआल। पुआल जो होती है, जब हम प्रोडक्ट रेडी करते हैं तो कुछ उसमें उसके वो रह जाते रेशे, अच्छा अच्छा। तो देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लगता था एक बार। और उसके अंदर जो न्यूट्रिशन वैल्यू है पुआल के अंदर कुछ भी नहीं। अच्छा अच्छा। केले का पत्ता जो हम यूज़ करते हैं उसमें तो इससे पोटेशियम बढ़ाता है और अच्छी मल्चिंग करता है। दोनों चीज़ें। जी हाँ। बल्कि कॉस्टली पड़ता है हमको, अच्छा अच्छा। लेकिन हम वो यूज़ करते हैं। सही है। तो ये सबसे करीब पहले 3 महीने में तैयार होती है। ये 3 महीने पूरा इसकी वाटरिंग रेगुलर होगी, सब कुछ होने के बाद तब ये एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं कि पन्नी बिछा के, हाँ, और इसके ऊपर, पन्नी के ऊपर क्या डालते हैं? पन्नी के ऊपर हम नीचे ग्रीन मटेरियल डालते हैं थोड़ा बहुत, जैसे जो भी वेस्ट होता है। अच्छा, हाँ, ग्रीन मटेरियल। ग्रीन मटेरियल डालते हैं। उसके बाद उसके ऊपर फिर हम पूरा गोबर डालते हैं। अच्छा 1.5 फुट की हाइट होती है, उससे ऊपर नहीं। अच्छा, 1.5 फीट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नहीं, हाँ। 1.5 फीट की हाइट रखते हैं और गोबर इसमें की। ये जो पन्नी है इसमें मतलब होल करने नहीं होते नहीं हैं? नहीं, कुछ होल नहीं करते। ये तो अभी थोड़ा फट गई है, हाँ। एक्चुअली पुरानी पन्नियाँ हो जैसे गई। ये जो नीचे पन्नी है इसमें कोई होल नहीं है। होल नहीं है। नहीं, इसमें क्या करते हैं, पानी निकालने के लिए हम इधर से इसको बराबर कर देते हैं। अच्छा अच्छा। तो यहाँ से पानी, जो एक्स्ट्रा पानी होता है, बरसात का। हाँ, निकल जाए। अच्छा। क्योंकि ज़्यादा भी नहीं मॉइस्चर होना है, कम भी नहीं होना है। अगर ज़्यादा कर देंगे तो केचुआ मर जाएगा, कम कर देंगे तो ऑटोमेटिकली मर जाएगा। ये भी सही है। ग्रीन मटेरियल डालने के बाद फिर हाँ, गोबर डाल। गोबर, उसके बाद केचुआ इसमें डाला जाता है। केचुआ की कौन सी वैसे तो प्रजाति? जब फर्स्ट टाइम डालते हैं तो केचुआ ऊपर से डालते हैं, अदरवाइज जितना भी आप ये देख रहे हो जी, ये इतना हम छोड़ने के बाद इसी के ऊपर गोबर डाल देते हैं। अच्छा, ये तो आपका तैयार है ना? ये एकदम रेडी है। ये रेडी है, ये रेडी है। और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसमें कोई स्मेल नहीं है, जैसा कि बताया कि इसमें कोई स्मेल नहीं है। नहीं, स्मेल भी नहीं आएगी, और इसमें कोई मिक्सचर नहीं है। कोई मिक्सचर आप नहीं समझ है। लीजिए, आप नीचे तक भी देख लेंगे। हाँ, तो यहीं और तक नहीं, पूरा नीचे ये तक। आप इसको देख सकते हैं, बिल्कुल हाथ से छूने पर बिल्कुल ये रेसे रेसे में बिखर रही है। ये लगभग तैयार है। बिल्कुल रेडी है। हाँ, तो इसमें जो जब केचुआ डालते हैं, इसके बाद गोबर डालने के बाद जब केचुआ डालते हैं तो इसको डेली में पानी डालना पड़ता है। डेली वाटरिंग होती है। गर्मियों में 2 बार होती है, अच्छा अच्छा। और अभी ये सीजन चल रहा है तो इसमें हम एक दिन छोड़ के एक दिन वाटरिंग करना है। अच्छा, ये डिपेंड करता है क्लाइमेट के ऊपर। अच्छा अच्छा। हाँ, सर्दियों में क्या प्रोसेस रहता है? सर्दियों में तो आप ये मान लीजिए, जब एक्सट्रीम सर्दी पड़ती है तो वाटरिंग बंद हो जाती है इसमें। अच्छा, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल बंद हो जाती है। इसको ऐसे ही छोड़ दिया तो उस समय तो ना हम मटेरियल निकालते हैं इसमें से, क्योंकि उस समय केचुआ मल्टीप्लाई होता है। अच्छा अच्छा, सर्दी में मल्टीप्लाई। हाँ, तो वो हम छोड़ देते हैं। आप मान लीजिए जनवरी और फरवरी कोई इसमें से मटेरियल नहीं निकलेगा, ये ऐसे ही रहेगा।
और वाटरिंग जहाँ आवश्यकता होगी तो डाला जाएगा, अदरवाइज नहीं डाला जाएगा। पानी तभी डाला जाएगा। केचुआ की मार्च में अब माल निकलना स्टार्ट। केचुआ की कौन सी प्रजाति जो सबसे अच्छी आप उपयोग कर रहे हैं, या सबसे अच्छी प्रजाति आपने सुना होगा, केचुआ की कौन सी सबसे फिलहाल जो यहाँ पे उपलब्ध हैं अपने क्षेत्र में आसानी से, आइसीनिया फेटिडा हम यूज़ करते हैं। आइसीनिया फेटिडा? जी, ये ऑस्ट्रेलियन ब्रीड है ये। अच्छा। और फ़र्क वही है, ऐसा नहीं है कि आप देसी केचुआ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हम्म। बट वही है कि उसका फ़र्क इतना ही होता है कि वो मिट्टी ज़्यादा खाता है, गोबर कम खाएगा। तो खाद का बनने का जो प्रोसीजर है वो स्लो हो जाएगा, कम खाद बनेगी। हाँ, 6 महीने 5 महीने भी हो सकते हैं। वो 6 महीने के ऊपर ही मान लीजिए। अच्छा अच्छा। ये खाद 3 महीने में रेडी हो जाएगी, 90 डेज़ के अंदर। तो आप रेडी हो सर्दियों में तो फिर वही रहता है, सर्दियों में तो ऐसे बेड पड़ा रहता होगा। हाँ। जैसे ही सर्दी फेब स्टार्ट होता होगा तो आप इसको दोबारा फिर बेड मार्च में इसमें से जो मटेरियल होता है आधा निकाल लिया जाता है और फिर उसके बाद गोबर डाला जाता तो सेम प्रोसेस ये उसमें भी हो सकता है कि गर्मी में भी, जैसे सर्दी में नहीं निकालते हैं तो गर्मी में भी तो यही रहता होगा कि है। गर्मी में देखिए फ़र्क क्या है, सर्दी में केचुआ मल्टीप्लाई जल्दी होता है, खाद स्लो बनता है। जिस समय केचुआ मल्टीप्लाई हो रहा है तो हमें केचुआ भी चाहिए। जी हाँ। तो हम उसको मल्टीप्लाई होने देते हैं। सही है। गर्मियों में मल्टीप्लिकेशन स्लो हो जाता है, बट खाद जल्दी बनती है, तो हमें जल्दी निकालना पड़ता है। अगर इसके अंदर ऑर्गेनिक मटेरियल नहीं बचेगा तो केचुआ खाएगा क्या, मर जाएगा। ये भी सही है, तो वो ध्यान रखना पड़ता है। अच्छा, इसको निकाल के और आप मशीन में जैसे कि हमने अभी देखा था कि आप लड़के यहाँ पर थे और इसको निकाल कर आप मशीन में लेकर जा रहे थे। इसको 1 से 2 बार मशीन में निकालना होता है या 3 बार या 1 बार? डिपेंड करता है। हम देखते हैं कि जो मटेरियल हमारा फाइनल प्रोडक्ट निकल रहा है, अगर वो फाइन है तो ठीक है, नहीं है तो दोबारा फिर चलता है। अच्छा, आपके जैसे हमने देखा कि आपका रिज़ल्ट जो है वर्मी का, मैंने देखा है बहुत अच्छा है, लेकिन मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोग वर्मी देते हैं तो मैंने ऐसा सुना है, क्या सही है कि कुछ लोग वर्मी देते हैं उसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, तो उसमें क्या केमिकल मिला? बहुत कुछ हो रहा है मार्केट के अंदर, हर तरह के। भाई जो लोग केवल प्रोफेशनल हैं कि उनको पैसा कमाना, तो वो हर तरह की चीज़ कर रहे हैं। उसमें वो देखिए पैकिंग बहुत बढ़िया बना देंगे। जी हाँ, पैकिंग बहुत बढ़िया आपको लगेगी, रिजल्ट बहुत बढ़िया मिलेगा, मिलेगा। लेकिन वो कहीं ना कहीं धोखा कर रहे हैं। उससे बेटर तो आप यूरिया और डीएपी ले आइए, एनपीके ले आइए और डाल दीजिए। क्या ज़रूरत है इसकी? फिर ऑर्गेनिक की कोई बात ही नहीं, ज़रूरत नहीं। जी जी। अच्छा, जैसे इसका क्या रहता है कि मिट्टी के साथ मिला सकते हैं? हाँ। इसको वर्मी कंपोस्ट 1/4 या फिर ऊपर से डाल सकते हैं? दोनों में क्या? नहीं, ऊपर से डालने में देखिए टाइम लगता है, उसके मिनरल्स और के नीचे जाने में टाइम लगता है। तो हल्की, जैसे गमले हैं, पहले गुड़ाई कर दीजिए, इसको डाल दीजिए, फिर एक बार मिला दीजिए, पानी डाल दीजिए। ये मिट्टी के साथ अगर मिला देते बहुत हैं अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात, सही है। तो हम लोग रिपोर्टिंग करते हैं जैसे, तो हम लोग रिपोर्टिंग की मिट्टी ही वैसी तैयार कर देते हैं, मिक्स करके। सही है। वैसे कानपुर में जैसे आप सप्लाई करते हैं तो क्या बाहर भी सप्लाई करते हैं क्या? फिलहाल अभी नहीं, लेकिन हाँ करते हैं। अच्छा, माल गया है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और अभी भी माल जैसे कोई अपना मतलब ऑर्डर देना चाहे बाहर से दे सकते हैं? हाँ, ज़्यादा ऑर्डर होता है तो आप वो सब भेज दिए। तो अच्छी बात है। और हम जैसे आपसे 6 महीने से जुड़े हुए हैं तो बड़ा देखने का एक उत्सुकता थी देखने की, तो आज अच्छा लगा। नहीं, मैं अपने सारे कस्टमर्स को बुलाता हूँ। एक्चुअली यही चीज़ है कि कुछ लोग हाइड करते हैं, मार्केट में हमने देखा। आप अभी कभी उठा के देखिए, कोई आप वर्मी लेके आए, उस पर एड्रेस देखिएगा जब, एड्रेस फ़ोन नंबर आपको कहीं मिलेगा ही नहीं। हाँ। रीज़न यही है कि वो बताना नहीं चाहते हम कहाँ बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, वो नहीं बताना चाहते। मैं बुलाता हूँ, आप आइए, देखिए, सेटिस्फाई होइए, तब ले जाइए। तो इस पे आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत मतलब कॉस्टिंग जो आती है, वैसे लेबर कॉस्टिंग आती है, गोबर की खाद की कॉस्टिंग आती है? वैसे कॉस्टिंग तो हर एक उसमें है, लेकिन मेजर जो है लेबर कॉस्ट जी। क्योंकि महीन काम है, हमें केचुआ ही बचाना है और उसके हिसाब से धीरे धीरे उतारना पड़ता है। अच्छा। आप ये मान लीजिए फावड़ा चलाया अगर तो केचुआ कट जाएगा। हाँ, ये भी। अच्छा, इसकी बेड की लंबाई चौड़ाई कितनी रहती है? ये 4 फुट चौड़ा होता है, ये 4-4 फुट के 2 बेड बने हुए। अच्छा,
चौड़ा और लंबाई लगभग? लंबाई ये है 30 फुट। अच्छा, चाहे जितनी कर सकते हैं कि हाँ 30 हाँ फुट? हाँ, ये 30-50 आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये भी सही है। वो आपके पास जैसा लैंड हो उसके हिसाब से डिज़ाइन कर लीजिए। हाँ, अगर लंबा है हाँ तो हाँ, एरिया बिल्कुल लंबा, बिल्कुल। लेकिन होना 4 फीट लगभग चाहिए। 4 फीट से ज़्यादा चौड़ा ना हो। रीज़न है उसका भी, देखिए आप यहाँ बैठेंगे तो आपकी अप्रोच हाँ, पहुँच पूरी होनी चाहिए। हाँ। ठीक है ना, इधर से बैठे हैं या उधर से बैठे हैं। और इसकी हाइट जो हम 1.5 फुट रखते हैं उसका रीज़न ये है कि वेट भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो केचुआ अंदर दब जाएगा। 1.5 फुट से ज़्यादा हम हाइट नहीं रखते, ये स्टैंडर्ड प्रोसीजर ही है। आप लंबाई कितनी बढ़ा लीजिए, उसको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये इतना ही होना चाहिए। इतना सब करने के लिए कहीं आपने केचुआ के लिए कोई कोर्स किया है क्या? नहीं, कोर्स तो नहीं, लेकिन थोड़ा इंटरेस्ट था, इस वजह से नहीं, इंटरेस्ट है गार्डनिंग अपना खुद रिसर्च किया है। नहीं, सही है, बढ़िया। इसका जो रिज़ल्ट है, इसका परिणाम बहुत अच्छा है। और मतलब हम लोग तो चाहते हैं कि बढ़िया चलता रहे। नहीं, मैंने कई लोगों से इसको चेक भी करवाया जो अपने कृषि वैज्ञानिक हैं, यहाँ पे 2-3 बार आ चुके हैं। अच्छा, हाँ, इसको पूरा चेक कर चुके हैं, जो हमारा जो प्रोसीजर है वो सही है या नहीं, उनसे सजेशंस भी लिए। अच्छा, वो चेक करने अपनी ओर से आते हैं नहीं, कि? अपने ओर से मैंने इनवाइट किया था उनको। अच्छा। क्योंकि हम जहाँ से जो सरकारी संस्थाओं से जुड़े हुए हैं, तो करीब 3 या 4 साइंटिस्ट जो हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उनको आवश्यकता होती है तो यहाँ से केचुआ भी ले जाते हैं, हमें कोई आवश्यकता होती है तो हम उनसे गाइडेंस भी लेते हैं, बुलाते हैं उनको, वो आगे सब चेक कर चुके हैं। क्या आप केचुआ भी सेल करते हैं? हाँ, केचुआ भी बेचा जाता है। अच्छा, क्या कॉस्टिंग क्या उसकी? डिपेंड करता है, मैं वही बता रहा हूँ, केचुआ खरीदना अपने आप में एक्चुअली आजकल इतना कॉमन नहीं है, लेकिन लोग इसमें भी काफ़ी कुछ फ्रॉड कर रहे हैं कि बेसिकली हो तो मान लीजिए 1 किलो इतना हो, अंदाज़ा बता रहा हूँ आपको, ठीक है ना, इतना होगा। अब उसके अंदर गोबर कितना है और केचुआ कितना है, डिपेंड इसी पे करता है। कोई 50 किलो भी दे, 50 रुपये किलो भी दे रहा है और कोई 1000 रुपये किलो भी दे रहा है। केचुआ की तो डिपेंड वही करता है कि हाँ, क्वांटिटी क्या और वैरायटी क्या। अगर देसी केचुआ कोई बेचेगा तो बहुत सस्ता मिलेगा। वो कह देगा कि ऑस्ट्रेलियन वैरायटी और पकड़ा देगा। बिल्कुल बिल्कुल। भाई पहचान भी तो होनी चाहिए, बांग्लादेशी वैरायटी। सही है भाई। ये जो केचुआ है देखिए आप, ये इससे ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, मैक्सिमम हाइट को बता रहा हूँ, लंबाई जो है इससे ज़्यादा बड़ा नहीं मिलेगा। एवरेज जो हम लोग की इसको लंबाई आती है बस इतना बड़ा। और आप जो दूसरे केचुए आते हैं आपको इतने बड़े बड़े मिल जाएंगे। तो वो डिपेंड करता है कि आप वैरायटी क्या ले। बड़े केचुआ क्या अच्छे होते हैं? नहीं, अपने क्षेत्र में जो देसी केचुए हैं वो बड़े होते हैं। अच्छा। मैंने यहीं पे अपने यहाँ जो हमारे देसी केचुए मिलते हैं, मैंने इतने बड़े बड़े केचुए देखे हैं। अच्छा, मैंने भी देखे हैं। हाँ, बड़े बड़े केचुए। तो वो आप देखिएगा, ये रेड कलर के होते हैं। अच्छा, ये फर्क है। और वो होते हैं वो लाइट ब्राउन और ब्लैकिश होते हैं। केचुआ देखने को तो मिल नहीं सकता अभी फिलहाल अभी नहीं मिल पाएगा। नीचे हैं केचुआ। इस समय हम लोगों ने देख चुके हैं, करीब 20-25 दिन के बाद सब केचुआ सब रिकवर हो गए। तो वो अभी नीचे जा चुके हैं क्योंकि खाद बन चुकी है और मौसम भी चेंज हो रहा है, तो केचुआ नीचे जा चुके हैं। तो केचुआ बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, तो अभी तक देखने को नहीं मिला है। तो आगे भी हम आपसे जुड़े रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। और आपका एड्रेस एक बार ज़रूर बात करना चाहिए। यहाँ पे हमारा एड्रेस है, ये मंदना में गांव पचोर गांव है। अच्छा, ये पचोर। उसी, हाँ, ये पचोर में आता है ये। तो यहीं पे हमारा प्लांट है ये। अच्छा। तो हार्डली बस यहाँ से मंदना से करीब 3-3.5 किलोमीटर पे है। जी हाँ। कॉन्टैक्ट नंबर भी मैं अनुराग जी का शेयर कर दूँगा। आप लोग अगर चाहते हैं वर्मी कंपोस्ट खरीदना और जैविक खाद पर भी काम कर रहे हैं, तो आप अगर जानकारी लेना चाहते हैं या कुछ चीज़ सीखना चाहते हैं तो अनुराग जी से संपर्क कर सकते हैं। बिल्कुल, आप सबका स्वागत है यहाँ। जी, धन्यवाद।